जंगल के पास एक छोटा बच्चा खेलते खेलते खाई के किनारे पहुंच जाता है। अचानक उसका पैर फिसलता है। वो नीचे गिरने ही वाला होता है। इतने में ऊपर पेड़ पर बैठा बड़ा बंदर जोर से आवाज लगाता है, कुक खक। वो एक झटके में नीचे कूदता है और अपनी लंबी बाहों से बच्चे को पकड़ लेता है। बच्चा डर के मारे रोने लगता है। बंदर उसे धीरे से थाम कर मुस्कुराता है। कभी कभी इंसान नहीं, जानवर भी इंसानियत सिखा जाते हैं। ऐसे दिलवाले सब्सक्राइब जरूर करो।